गहरा जंगल और वफादार लोमड़ी। बहुत गहरा, घुना जंगल था जहां हर तरफ खूबसूरत दरख्त और रंग बिरंगे परिंदे थे। इस जंगल में दो बेहतरीन दोस्त रहते थे, एक तंदुरुस्त मजबूत रीछ जिसका नाम बहादुर था और एक छोटी तेज तरार लोमड़ी जिसका नाम चालाक था। अगरचे लोमड़ी का नाम चालाक था, लेकिन वो अपने दोस्त रीछ के साथ हमेशा ईमानदार रहती थी। एक दिन बहादुर रीछ और चालाक लोमड़ी जंगल में एक साथ चल रहे थे कि उन्हें रास्ते में एक चमकता हुआ बड़ा सोने का सिक्का मिला। वो सिक्का जमीन में आधा धंसा हुआ था। रीछ बहादुर ने सिक्का देखा और खुशी से गरजकर बोला, वाह, ये तो बहुत कीमती सिक्का है। ये मेरा है क्योंकि मैंने इसे पहले देखा। लोमड़ी चालाक ने उसे समझाया, प्यारे दोस्त, हम दोनों एक साथ चल रहे थे और हमने उसे एक साथ देखा है। ये सिक्का किसी एक का नहीं हो सकता। या तो हम इसे आधा आधा बांट लें या फिर इसे किसी जरूरतमंद को दे दें। रीछ को गुस्सा आ गया। उसने कहा, नहीं, तुम छोटी हो, तुम ज्यादा काम नहीं करती। मैं ताकतवर हूँ और मैं उसका हकदार हूँ। मैं ये सिक्का नहीं बांटूंगा। ये कहकर रीछ ने सिक्का उठाया और जल्दी से आगे निकल गया। लोमड़ी थोड़ी दुखी हुई, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा और रीछ के पीछे चलती रही। जैसे ही वो थोड़ा आगे बढ़े, एक बड़ी चट्टान उनके सामने रास्ते में आ गिरी। रीछ ने सोने का सिक्का अपने हाथ में पकड़ा हुआ था और वो बहुत भारी था। रीछ ने सिक्का एक तरफ रखा और पूरी ताकत से चट्टान को हटाने की कोशिश की, मगर वो कामयाब न हो सका। इसी दौरान एक बड़ा चील तेजी से नीचे उतरा। उसकी नज़र रीछ के रखे हुए चमकदार सोने के सिक्के पर पड़ी। वो सिक्का उठाकर फौरन आसमान की तरफ उड़ गया। रीछ ने जब ये देखा तो वो रोना शुरू हो गया। मेरा सिक्का चला गया, मेरी लालच की वजह से। लोमड़ी चालाक, जो अभी भी वहीं थी, बोली, प्यारे दोस्त, मैं तुम्हें सुनाती हूँ कि ये क्या हुआ। वो सिक्का तुम्हारे हाथ में बहुत भारी हो गया था, इसलिए तुम चट्टान को नहीं हटा सके। जब हम कोई चीज़ सिर्फ अपनी मलकियत समझते हैं और लालच करते हैं तो हम अहम चीज़ों से अपना ध्यान हटा देते हैं। दोस्ती और ईमानदारी सिक्के से कहीं ज्यादा कीमती हैं। रीछ को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने लोमड़ी से माफ़ी मांगी और कहा कि अब वो हमेशा सच्ची दोस्ती और ईमानदारी को सबसे ज्यादा अहमियत देगा। उस दिन के बाद उनकी दोस्ती और भी मजबूत हो गई और वो हमेशा मिलकर काम करने लगे।